नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने हाल ही में अंतरिक्ष से किस ग्रह के सतह के चित्र लिए हैं? आंसर बी हो जाएगा, शुक्र ग्रह के चित्र लिए हैं हाल ही में, शुक्र ग्रह के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस ऑटोमोबाइल कंपनी के पूर्व चेयरमैन राहुल बजाज का हाल ही में निधन हो गया है? ऑटो कंपनी के चेयरमैन थे राहुल बजाज, उनका हाल ही में निधन हुआ था, वो थे बजाज। बी आंसर सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस कंपनी के बोर्ड ने दूसरे 5 वर्ष के कार्यकाल के लिए एन चंद्रशेखरन को अध्यक्ष नियुक्त करने की मंजूरी दे दी है? इसका सही आंसर हो जाएगा टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड ने दी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से किस सरकार ने हाल ही में उच्च शिक्षा विस्तार करने के लिए ब्रिटेन काउंसिल के साथ समझौता किया है? इसका सही आंसर हो जाएगा तेलंगाना सरकार ने किया है हाल ही में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में किसने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया है? जीवा कार्यक्रम शुरू किया है हाल ही में, किसने किया है जीवा कार्यक्रम शुरू? इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने किया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में निवेशक संरक्षण और शिक्षा कोष पर सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है? सेबी ने किया है, सही आंसर हो जाएगा सेबी। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, इनमें से किस रोग का कारण बनने वाले वायरस की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित ल्यूक मॉन्टेगियर का हाल ही में निधन हो गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर बी हो जाएगा एडस। अगला क्वेश्चन देखिए, टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के मुताबिक 2021 में कौन सा शहर विश्व का 5वां सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर रहा है? बम्बई रहा है, आंसर हो जाएगा सी बम्बई। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रतिष्ठित क्रिकेट लीग IPL का इस साल कौन सा संस्करण आयोजित होने वाला है? इसका सही आंसर हो जाएगा 15वां। सी आंसर सही है।